लाहौर रेलवे स्टेशन से रोज़ाना लाखों अफराद सफ़र करते हैं, लेकिन स्टेशन के 11 प्लेटफार्म्स में से किसी एक पर भी मुसाफिर को पीने के ठंडे पानी की सहूलत दस्तयाब नहीं, जिसके बायस बेशतर मुसाफिर शिकायत करते दिखाई देते हैं। मुसाफिरों का कहना था कि नलों में पानी साफ नहीं आता, जबकि स्टेशन पर ठंडे पानी की सहूलत न होने के बायस वो महंगे दामों गैर मियारी मशरूबात खरीदने पर मजबूर हैं। मुसाफिरों ने मुतालबा किया कि स्टेशन पर ठंडे पानी के कूलर नस्ब किए जाएं। पानी का कूलर नहीं, पानी जो पी रहे हैं ना ही वो सही साफ नहीं है। आम पानी पी रहे हैं मजबूरी के तहत, कूलर का कोई बंदोबस्त नहीं है। ये पानी साफ नहीं आ रहा है, ये इधर कूलर लगवाना चाहिए रेलवे इंतजामिया को। रेलवे ने अभी कूलर शुरू नहीं किए। जो इनका टैंकी का पानी आता है उसमें बहुत ज़्यादा कचरा आता है। ये देखें, ये सुबह हम कपड़ा लगाते हैं तो इसमें पानी जब आता है तो ये कचरे से सारा काला हो जाता है। रोज़ में ये कपड़ा चेंज करना पड़ता है। सीनियर असिस्टेंट स्टेशन मास्टर हैदर अब्बास रिजवी का कहना था कि मुसाफिरों की सहूलत के लिए वाटर कूलर ठीक किए जा रहे हैं, जिन्हें जल्द तमाम प्लेटफार्म्स पर नस्ब कर दिया जाएगा। प्लेटफार्म नंबर 2 और प्लेटफार्म नंबर 4 पे तकरीबन कूलर लग चुके हैं। बाकी जो है ना 2-4 दिन में मुकम्मल हो जाएंगे। रेलवे की जानब से मुसाफिरों की सहूलत के लिए स्टेशन पर ठंडे पानी का इंतजाम बुनियादी सहूलतों के ज़िम्मे में आता है। रेलवे अवामी अदारा है, लेकिन बदकिस्मती से आम को सफरी सहूलतें तो दरकिनार पीने का साफ, ठंडा और मुनासिब पानी भी फराहम नहीं कर पा रही। कैमरामैन मोहम्मद तारिक के साथ जुनेद रियाज, लाहौर रेलवे स्टेशन।